أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد معزز ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں آپ کا میزبان زین رضوی حاضر ہوں سینی چینل کے حوالے سے پروگرام پہلی ذلحج یعنی امام علی اور جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے عقد کی اس بابرکت دن کی مناسبت سے یہ پروگرام لے کر حاضر ہو رہا ہوں جس میں ہمارے ساتھ موجود ہیں حجت الاسلام والمسلمین علی جناب مولانا شبہات حسین رضوی صاحب قبلہ آئیے آپ کا استقبال کرتے ہیں آغا السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام ورحمۃ اللہ تمام ناظرین کی طرف سے اور تمام حسینی چینل ٹیم کی طرف سے آپ کو اس دن کی مناسبت سے مبارکباد پیش کرتے ہیں اور ہم چاہیں گے کہ ناظرین سے ہم کلام ہو لیں آپ تاکہ ہم اس دن کی مناسبت سے جو پروگرام میں سوال ہیں وہ ہم آپ سے کریں ظاہر ہے کہ دیکھ یہ دن بہت ہی خوشی کا دن ہے اور تمام عالم اسلام کو اس دن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور خاص طور سے امام زمانہ کی خدمت میں اس دن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں جیسے کہ آغا آج امام علی اور جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی شادی کا دن ہے جو کہ پہلی ذلحج کو منایا جاتا ہے عالم اسلام میں تو ہم سب سے پہلے تو جاننا چاہیں گے کہ حضرت علی اور جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا عقد ہجرت کے کون سے سال میں ہوا تھا اور اس کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امام علی کے بارے میں کیا کہا تھا آپ بیان کر دیں تاکہ جو بچے اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں وہ استفادہ کر سکیں ظاہر ہے کہ مولائے متقیان اور جناب فاطمۃ الزہرا صلی اللہ علیہ کی شادی جی جس دور میں ہوئی اس دور میں ظاہر سی بات ہے کہ جناب فاطمہ کی ولادت ہی ہوئی تو وہ دور بہت پراشوب تھا اچھا اب اس کے بعد میں جو ہے جب آپ کی عمر تقریباً 9 سال کے بارے میں جو ہے وہ ملتا ہے کہ ہوئی تو تمام پیغامات آنے لگے رسول اسلام کے گھر میں جناب فاطمہ کے ساتھ میں لیکن ہجرت کے دوسرے سال دوسری ہجری میں جو ہے دوسری ہجرت کے دوسرے سال جو ہے آپ کا عقد جو ہے اس طرح ہوا کہ جو ہے کہ تمام پیغامات آنے کے باوجود رسول اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ ہمارے پاس جناب جبرائیل وحی لے کے آئیں گے پروردگار کی اور جس کے ساتھ میں اللہ کی رضا ہے اسی کے ساتھ میں فاطمہ کا عقد ہوگا بہرحال جناب جبرائیل جو ہے وہ وحی لے کے آئے آپ کے پاس اور آنے کے بعد کہا کہ یار اے حبیب خدا فاطمہ کا عقد عرش کے اوپر تمام ملائکہ ہزاروں ملائکہ کے درمیان جو ہے وہ کیا جا چکا ہے علی کے ساتھ میں اور آپ دنیا میں بھی جو ہے وہ کر دیجئے یاد رہے کہ ہجرت کے دوسرے سال بہرحال آپ جو ہے وہ تمام اصحاب کو مسجد نبی ملے گئے اور وہاں طویل خطبہ دیا آپ نے اور مولائے متقیان نے بھی خطبہ دیا اور آپ کا عقد جو ہے وہاں پر رسول اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی پڑھا رسول اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا علی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کہ جو ہے کہ اگر ٹھیک ہے رسول اسلام بغیر وحی الہی کے کوئی گفتگو کرتے نہیں تھے اگر یہ ہم سوچ لیں یہ ہم ذہن میں لے آئیں کہ اپنی مرضی سے گفتگو کرتے تھے تو ظاہر سی بات ہے کہ ہم مسلمان نہیں ہو سکتے رسول اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا ہے لولا علی لم یکن لفاطمہ کفواً اگر علی نہ ہوتے یا علی کی خلقت خداوند عالم نہ کرتا تو فاطمہ کو کوئی کفو نہ ہوتا اس میں دونوں کی اہمیت بیان کی ہے اچھا اس لیے کہ معصوم کی شادی
मासूमी ही के साथ में हो सकती है जी। पैगामात तो बहुत आ रहे थे, आपकी हद ये है कि जो है कि जितने आप जो है आपके जहन में लोग आए बड़े बड़े, तो उनके भी पैगामात आए, और आने के बाद जो है रसूल इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया जी। तो जब वही इलाही आई और जिसके लिए अल्लाह ने कहा, उसको जो है जनाब उसके साथ में जनाब फातिमा ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहा का आगत हुआ। अगर ये तो हो गई बात जो इमाम अली और जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की शादी हुई, ये हिजरत के दूसरे साल हुई है, और इसी के साथ साथ जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम अली के लिए जो फरमाया। अब एक क्योंकि आज जो पुरमसरत दिन है, इस हवाले से हमारे नौजवानों के लिए और ख़ासकर हमारी जो बहनें हैं जो शादी के लायक हैं उनके लिए ये सवाल है कि इस्लाम में शादी की अहमियत और इसकी उम्र की हद क्या है, ये बयान कर दें ताकि इससे इस्तेफादा कर सकें लोग। देखिए आज का जो मसला है जी शादी के सिलसिले में, अगर इस्लामी नुक्ते नज़र से देखा जाए तो बिल्कुल उसके बरअक्स है। यानी कहने का मतलब यह है कि जो है कि आज हम जो है ये सोच लेते हैं कि बच्चा अपने पैरों पर नहीं खड़ा हुआ है, लड़की अभी जो है वो मासूम है। हद यह है कि इस्लाम ने तो 9 साल की उम्र बयान की है जी, 9 साल की उम्र में लड़की बालिग हो जाती है। हम 28 साल रोके हुए हैं, हम 28 साल रोके हुए हैं जी। और दूसरा ख्याल एक एक, एक आपको इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की हदीस सुना दो। एक सहाबी ने बयान किया कि मौला हमारे यहाँ जवान लड़की है, पैगामात आते हैं और चले जाते हैं और शादी नहीं हो पा रही। तो इमाम ने कहा कि तुम्हारे इंतखाब में कजी है, यानी पैगामात आते हैं। हाँ। जाहिर सी बात है कि जो कि आज की दुनिया को देख लीजिए, कैसा आप जिसके पास दौलत बहुत ज्यादा हो। हाँ। जिसके पास कार हो। हाँ। जिसके पास फ्लैट हो। हाँ। उसके साथ में शादी करेंगे। आज वजह यही, इसका मतलब ये है, आज वजह यही है जी, इसका मतलब ये है कि खुदावंद आलम के खुदावंद आलम पर यकीन नहीं है, एतबाद नहीं है जी। इसलिए कि जब मौलाए मुत्तकियान और जनाब फातिमा की शादी हुई तो जनाब मौलाए मुत्तकियान अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम के पास तो घर भी नहीं था। तारीख में मिलता है कि जो है उनके पास जो है एक चमड़े का कि जीन क्या एक टुकड़ा था कि जो है जो कभी बतौर जीन भी वो आप जो है घोड़े पर इस्तेमाल कर लेते थे और उसी के ऊपर जो है वो आराम करते थे। तो ये बिल्कुल ना सोचें कि जो है कि मिसाल के तौर पर अगर हमें खुदा बंदे आलम पर यकीन नहीं है तो जाहिर सी बात है कि जो है कि फिर हम अपनी लड़की को चाहे ना बिठा ले रहे न, वरना इस्लाम में तो ये है कि जो है कि पहला जो वक्त एक ऐसा आता है लड़की के लिए कि माँ बाप वालदैन ऐसा पहला मरहला घर में अपने ना देखे। और सर यहाँ पर जो बात आपने कही कि इंतखाब में कमी है, अगर इंतखाब किया जाए तो क्या किया जाए? मसलन हमने देखा कि लड़का उसके पास गाड़ी है, बंगला है, कारोबार अच्छा है या जॉब अच्छी है, तब थी तो कोई वालिदैन है जो अपनी बेटी को उसकी उसकी रसूल इस्लाम ने क्यों नहीं देखा था कि जो है कि ऐसा है कि जो है कि मौलाए मुत्तकियान के पास कारोबार कैसा है? अच्छा, अगर यही सवाल किया जाए तो रसूल इस्लाम ने क्यों नहीं देखा? उनको भी देखना चाहिए था कि मौला अली के पास क्या है जी और क्या इनके घर में, तो क्या देखा रसूल अकरम? देखिए आज का जमाना ऐसा हो चुका है कि जो है ये बयान कीजिए कि क्या देखा। दुनिया में हम महो हो चुके हैं, बल्कि आजकल के जमाने में लड़के और लड़के के खानदान की तकवा और परहेजगारी देखना चाहिए। अच्छा, सौम सलात का कौन पाबंद है जी? मैं सवाल आपसे कर रहा हूँ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बताया है, क्योंकि ये नमूना अमल थे हमारे लिए, उन्होंने जो जिस तरीके से बयान किया है वो बता दें ताकि मोमिनीन इससे इस्तेफादा कर सकें कि एक लड़के में घर वालों को, लड़की के घर वालों को क्या देखना चाहिए। भाई उसको उसकी सीरत को जो है वो टटोलना चाहिए,
ये सीरत कैसे पता चले? आमाल को देखना चाहिए। मतलब मैं बीच बीच में आपसे सवाल करूंगा कि ये सीरत कैसे कैसे पता चलेगी कि भाई उसको आप देखें, उसके आदात देखें, उसके जो है आप जो है यानी हरकत देखें, उसको देख रहे हैं कि मस्जिद वक्त वक्त मुअय्यन में मस्जिद जा रहा है कि नहीं जा रहा है, उसको आप जो है इस तरीक़े से मालूम कर सकते हैं कि जैसे मिसाल के तौर पर जो है वो तो ज़माना नहीं है कि एक लड़की यहाँ की है, लड़का वहाँ का है। ज़राए जो यानी मोमिन हजरात हैं कि उनके ज़रिए से जो है आप मालूमात हासिल करें, इसलिए कि अगर जो है इसकी बुनियाद जो है वो दौलत पर नहीं है, इसकी बुनियाद सीरत पर है। इसलिए कि जब आप लड़की लेके आएंगे घर में तो ये मत सोचिए कि जो है कि आप जो है वो आप खिला रहे हैं लड़की को। अच्छा, लड़की अपनी किस्मत लेके आ रही है, लड़की अपनी किस्मत लेके आ रही है और खुदा बंदे आलम उसकी बरकत से जो है आपको दे रहा है, नवाज रहा है। आपने भी अक्सर देखा होगा कि शादी के पहले कुछ थे और मालूम शादी के बाद कुछ हो गए, तो ये सोचना ही गलत है कि जिनके साथ जो है वो साहब जो है वो लड़की अगर शादी हो जाएगी तो क्या हो जाएगा, पहाड़ टूट जाएगा। दूसरी चीज ये है कि जो है कि अगर हम ये कहें कि साहब शादी होने के बाद भी हमारे पास जो है, तो खुदा बंदे आलम ने फरमाया है कि सुबह सवेरे नमाज के बाद अपने बच्चों की मांस के लिए निकलो। अब जब हम जाहिर सी बात है कि 2 बजे तक के सोते रहेंगे तो वक्त तो हमारे पास ज़ाया हो गया। आज जो माहौल है, मुआशरा है, आज के हवाले से अगर सोचा जाए तो कोई ऐसा नहीं है जो जल्द से जल्द सो जाता हो या जल्द से जल्द सुबह उठने की, तो ये कहा जा सकता है कि उठ सकते हैं। आज एक माहौल ऐसा बन गया है कि इंसान 2 बजे 3 बजे तक ही सोता है। क्यों ऐसा माहौल बना रहे हैं? क्यों ऐसा माहौल बना रहे हैं? देखिए, सोने के लिए भी एक हद मुअय्यन होना चाहिए कि मसलन 10 बजे तक के शाम का खाना मगरबैन के बाद और उसके बाद में इस दौरान जो है जिसे इस्लाम ने बताया है और हमें हिदायत दी है कि खाने के बाद आप थोड़ा सा टहलिए और उसके बाद में आगे बिस्तर के ऊपर आराम कीजिए और सुबह वक्त से नमाज यानी वक्त से नमाज के वक्त जो है उठ जाइए। उसके बाद में अब आप रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस बता दें। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मन सल्ला सलातुल फजर हत्ता तलअश शम्स अल्लाहु युतीहु 70 कसरन फिल जन्ना, जिसने सुबह की नमाज पढ़ी सूरज निकलने से पहले तो खुदा बंदे आलम उसे जन्नत में 70 घर अता करता है। अब आप गौर कर सकते हैं कि रसूल इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो हुक्म यह कि सूरज निकलने से पहले जी जाहिर सी बात रहमतें सुबह आती हैं। हाँ। और सुबह हम बड़े बड़े सो रहे हैं तो कहां से रहमतें आएंगी? अगर हम इस्लाम के मुताबिक हम जिंदगी गुजारेंगे, चाहे वो इज्तिवाजी जिंदगी हो, चाहे वो माशरती जिंदगी हो, तब हम कुछ जो है हमको कुछ हासिल हो सकता है जी। और अगर साहब ये हम कहेंगे जो है कि साहब अरे हमारी लड़की जो है मालूम है कि साहब 25 साल की भी हो गई है और 25 अभी तो मासूम है, वो यही फितना है। बाज़ घरों में देखा गया है कि बच्चियां जब बड़ी होने लगती हैं तो उनका एक एम होता है कि हम डॉक्टरेट कर लें, हम PhD कर लें या हम फला कोर्स कर लें या हम फला डिग्री हासिल कर लें, उसके बाद शादी करें। शादी के बाद भी तो कर सकते हैं ये। देखिए, इस्लाम ने जो कानून बताया है वो इस्लाम ने यही कानून बताया है कि देखिए कि जब सिनेबोलोग को लड़की पहुंच जाए तो बहुत जल्द करो। अच्छा, इसलिए कि 3 चीज़ों के लिए जो है इस्लाम ने बताया है कि लड़की के बालिग होने के फौरन बाद आप शादी कर दीजिए, जनाजा जितनी जल्दी हो सके जो है उतनी जल्दी जो है आप दफन करिए, इसी तरीके से यानी और तमाम कवानीन बताए हैं। जहाँ पर आप ये बयान कर रहे हैं, मैं चाहूँगा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी की शादी किन हालात में की, ये भी बयान कर दें और कैसे की, ये भी बयान कर दें।
जाहिर है कि जो है कि उस वक्त वो दौर ऐसा था कि जो है कि आप जानते हैं कि जो है कि जब आपकी पैदाइश हुई तो वो दौर ऐसा था कि जो है कि जिंदा लोग यानी लड़कियों को मार देते दफन कर देते थे, यानी लड़कियों को पैदा होना ही ऐब समझते थे। उस वक्त रसूल इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ जनाब फातिमतुज़्ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहा की पैदाइश हुई। जनाब फातिमतुज़्ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहा जाहिर है कि जो है कि वो बेटी थी कि मासूमा थी, इनकी मंजिलत का कोई अहाता लगा ही नहीं सकता है, हद जो है मुअय्यन ही नहीं कर सकता है कि जिसकी जो है रसूल इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद तआज़ीम कर रहे हैं अपनी बेटी की। यानी जब वो आती थी जो है तो आप जो है वो अपनी मसनद छोड़ के खड़े हो जाते थे जी। अब उस दौर में जी, अब जब यानी इस्लाम में भी लोगों ने जो है जो आज के ठेकेदार बनते हैं इन्होंने भी कोशिश की कि रसूल की बेटी अगर हमारे घर में आ जाए तो जाहिर सी बात है कि जो है कि जिस तरह हर चीज़ के ऊपर डाका मारा है इस तरह सब कुछ अपना कर लेंगे हम। लेकिन अब वो असहाब तो कहे जाते हैं लेकिन कहीं ना कहीं जो है वो रसूल इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर एतमाद तो आपको मालूम है कि जो कैसा था जी। कि रसूल इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो कह रहे थे कि साहब जो है हमारा साथ कौन देगा, सब जो है वो तफरी उड़ा रहे थे, मजाक उड़ा रहे थे। बहरहाल उसकी तफसील में नहीं जाना है, आज खुशी का मौका है, तमाम बात क्या की जाए। तमाम तर जो है वो पैगाम आ रहे थे, इनके यहाँ से भी आए, उनके यहाँ से भी आए, यानी मंझले के यहाँ से भी आए थे और सजले के यहाँ से भी आए और बड़े के यहाँ से भी आए। और फिर उसके बाद में एक रवायत ये मिलती है कि जो है कि जनाब जिब्राइल ने कहा कि जो है कि देखो एक सितारा जो है वो अर्श की जानिब से वो नाजिल होगा जी। वो जिसके दरवाजे के ऊपर जो है वो आके गिर जाएगा, फातिमा की शादी उसी के साथ में होगी। अब जाहिर सी बात है कि जो है कि फला वक्त का वक्त मुअय्यन कर दिया, वो वक्त आया तो तमाम लोग अपनी छतों पर खड़े हुए थे, सितारे को देख रहे थे साहब, यानी इतने मुश्ताक थे। और वो सितारे ने जो है तारीख बताती है कि जो है कि एक वो सितारा आया और आने के बाद मदीने के 7 चक्कर लगाए उसने, और मौलाए मुत्तकियान अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम महवे इबादत थे, और आपके दरवाजे पर आने के बाद उस सितारा गिर गया। फिर उसके बाद में जनाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया कि जो है कि ए अली, फातिमा का अक्द तुम्हारे साथ में जो है अल्लाह ने अर्श पर कर दिया है, तमाम मलाइका के दरमियान किया है, अब वो चाहता है कि जो है कि फर्श पर तुम्हारा निकाह फातिमा के साथ भी करें। तो जाहिर है कि जो है कि इस ये हमारे लिए नजीर है। अब जैसा कि मैंने हदीस में हदीस फरमाई थी कि जो एक बताया था कि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम इंतखाब, अब हम खुद मिसाल तौर पर मुलव्वज़ हो जाएं कि साहब आज एक वजह यह भी है बेपर्दगी, एक वजह यह भी है जी। बहुत अहम वजह है ये बेपर्दगी साहब, के मालूम है थोड़ा सा पैसा हो गया तो शॉर्ट्स चलने लगे, तो साहब जो है वो बुरखा भी उतर गया कि अब अच्छा नहीं लगता है, अब जो है वो जमाना स्मार्ट है और माशरा जो है हमारे ऊपर निगाहें उठाता है, या यूं कहूं कि जैसे जैसे पैसा बढ़ता गया वैसे जी वैसे तब्दीली आती गई जी, और फितने भी उसी हिसाब से बढ़ते चले गए। फितने जो एक बल्कि इस्लाम में बताया गया है कि जहां पर यानी बेटी हो या बहन हो, सगे भाई के बारे में बताया गया है कि सगा भाई सगी बहन से इतनी दूर सोए कि उसकी सांस उस तक ना जाए, उसकी सांस उस तक ना आए। आज के ज़माने में क्या हो रहा है साहब, फैशन का ज़माना है, मगरबियत छा रही है कि साहब आज जो है हम तालीम के लिए बच्चियों को भेज देते हैं कि अगर जिसे आज की दुनिया में कहा जाए
क्या वो रिलिंग रिलेशन लिविंग रिलेशनशिप जी, ये क्या है? हराम है, हराम है साहब, हराम है। अगर वक्त हमारे पास कम है, इंशाल्लाह इस मौजू पर हम बात करेंगे फिर से। एक सवाल और रह गया जिसमें अगर हम बात करें कि बेटी की अहमियत क्या है आलम इस्लाम में, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बयान की है वो बयान कर दें ताकि देखिए बेटी की अहमियत के लिए जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद करके बता दिया है कि बेटी का मुकाम, बेटी रहमत है घर की जी, लड़का नियामत और बेटी रहमत है। जब बेटी आपके घर में बेटी बेटी की खलकत होती है तो रहमत आती है आपके घर में। अब जो लोग मनुष्यत समझते हैं जी, तो जाहिर सी बात है कि जो है को उनको सिवाय परेशानियों में मुबतला होने के कुछ नहीं होने वाला है उनका। जब रसूल इस्लाम के घर में जब जनाब फातिमा जहरा सल्लल्लाहु अलैहि की विलादत हुई तो जाहिर सी बात है कि जो है कि आप देख लीजिए कैसी माँ जनाब फातिमा है, कैसी बेटी बन के रहेंगी, कि ऐसी बेटी के जनाब फातिमा जनाब रिसालत मुआद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सरदार अंबिया ने माँ कहा है। मेरी लाखों जाने निसार हो आप पर, माँ कहा है अपना जी, यानी ऐसा एहतराम बाप का किया फातिमा उम्मे अबीहा, कि अपने माँ कहा है जनाब फातिमा को। जाहिर सी बात है कुछ है कि उसके बाद में ये भी मशहूर है कुछ मालूम है कि जब आप तशरीफ लाती थी तो मसलन छोड़ देते थे, उसके बाद में आप अब बतौर जौजा देख लीजिए मौलाए मुत्तकियान अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की खिदमत आपने इस तरीके से की कि अल्लाह अकबर, के जाहिर सी बात है कुछ कभी शिकायत का मौका ही नहीं दिया। हद ये है कि जब आप आपके जो है जो मलऊनों ने जो है जो दरवाज़ा आपके ऊपर गिराया था और उससे तीन पसलियां टूट गई थी, मौलाए मुत्तकियान को एहसास नहीं होने दिया, जबकि ऐसा नहीं है मौलाए कि इमाम को जानते ही नहीं, यकीनन एहसास नहीं होने दिया। और आज देख लीजिए कि जिसे कहा जाए कि शादी के पहले साल तो बहुत ही एहतराम से जो है कि सर क्या साहब खाना खाइएगा, दूसरे शाम जय बालू का खाना वहाँ रखा हुआ है आप खा लीजिएगा मैं जा रही हूँ, तीसरे साल में सर जय साहब बाहर से ले आइए। तो हमको जनाबे फातिमा के सीरत से यानी जो है इस्तेफादा हासिल करना चाहिए। अगर हम इधर उधर भाग के मगरबियत हमारे ऊपर जा गई तो जाहिर सी बात कि हमारे सामने मुश्किलात के अलावा कुछ नहीं है। आप देख लीजिए जनाब फातिमा को जी, ये खुद आपने जो है चक्की पीसती थी, खुद आटा बनाती थी, खुद पीसती थी, और उसके बाद ये भी नहीं कहा कि मुझे खादिमा थी जी, जनाब कनीस थी जनाब फिजा जी, तो जाहिर सी बात है कि एक दिन काम वो करती थी एक दिन वो करती थी। यकीनन आगा जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की सीरत पर अगर बात हो तो ये प्रोग्राम छोटा है, ये दिन छोटा है और ये कई साल कम पड़ जाएंगे, क्योंकि ये वो शख्सियत है कि जिसने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके बारे में फरमाते हैं कि फ़ातिमा उम्मा अबीहा, और कहीं फरमाते हैं कि फ़ातिमा बज़तो मिन्नी, फ़ातिमा मेरा टुकड़ा है। कई ऐसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान पाक से जुमले जो जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के लिए निकले हैं जो आज तारीख की सफ़ात में जमा हैं। यही नहीं, और भी जो इमाम अली अलैहिस्सलाम से पूछा गया कि आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब पूछा तो आपने बयान किया कि फ़ातिमा को तुमने कैसे पाया, तो उन्होंने बताया कि अपनी इबादत में सबसे ज़्यादा बेहतरीन और अफजलियत के दर्जे पर, यानी कि हर तरह से मददगार पाया। और यही नहीं, आइम्मे मासूमीन में जब मासूमीन अलैहिस्सलाम से सवाल हुआ तो आपने फरमाया कि हम तमाम उम्मत के लिए हुज्जत हैं और हमारी जद फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हम पर हुज्जत हैं, यानी मासूमीन अलैहिस्सलाम पर। मैं यूँ कहूँ कि ये इनकी सीरत और के बारे में बयान करने के लिए हमें सूरज को चिराग दिखाने मानिंद समझना चाहिए इस शख्सियत के बारे में। तो
नाज़रीन, सवाल हमारे पास अभी और भी हैं, जो कि हम एक सवाल रह गया है जो आगा से करेंगे, लेकिन इससे पहले हम आपसे गुजारिश करेंगे कि अगर आप इसे YouTube पर देख रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आज पहली ज़िलहिज यानी अक़्द फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा है, और तमाम मोमिनीन को हमारी तरफ से और हुसैनी चैनल टीम की तरफ से मुबारकबाद हम पेश करते हैं, बिलखसूस अपने वक्त के इमाम सरकार हुज्जत यूसुफ़ ज़हरा इमाम मेहंदी आकुलसम अलैहिस्सलाम को। अगर वक्त बहुत कम है हमारे पास, हम आपसे सवाल करना चाहेंगे कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से ये सवाल है कि क्या रसूल इस्लाम के अफ़आल हमारे लिए हिदायत हैं या हमारे लिए फ़िक्र है। जाहिर सी बात है कि जो है कि हमारे लिए फ़िक्र का यानी लम्हा भी फ़िक्र भी हमको करना चाहिए, गौर व फ़िक्र बगैर किए जो है इंसान यानी मंजिल कमाल तक नहीं पहुँच सकता। और हमको हमारे लिए हिदायत का मरकज़ अच्छा अहले बैत अलैहिस्सलाम जितने यानी अहले बैत अलैहिस्सलाम ने जो भी दुरूस हम तक मुंतकिल किए हैं उन सब पर हमें अमल पैरा होना है। खुद करके बता दिया है उन्होंने, ऐसा नहीं कि जो कि मालूम हुआ कि जो कि साहब इमाम अली अलैहिस्सलाम थे तो मालूम हुआ कि जो कि साहब अपनी जगह पर जो है अपने बड़े से मकान में बैठे रहते और जो है वो खाली जो है वो इशारा करते रहते और हुक्म देते रहता, नहीं था। उन्होंने हमारे बीच में आने के बाद उन्होंने यानी जो है अपनी अमली ज़िंदगी बता दी कि जो है कि देखो किस तरीके से तुम्हारी अमली ज़िंदगी होना चाहिए, कानवादगी ज़िंदगी कैसी होना चाहिए, यानी कानवादी ज़िंदगी बयान की है, मुआशरे की ज़िंदगी बयान की, मुआशरे की ज़िंदगी बयान की उन्होंने, अल्लाह की इबादत किस तरीके से करना चाहिए। इसी तरीके रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि तुम्हारा अखलाक कैसा होना चाहिए, तुम्हारी इबादत कैसे होना चाहिए, तुम्हारी रियाजत कैसे होना चाहिए, तुम्हारे घर की ज़िंदगी कैसे होना चाहिए, तुम्हारी बाहर की ज़िंदगी कैसे। वलो आज के मुसलमान जो ठेकेदार हैं उन्होंने तरह तरह से आपके ऊपर मजालिम डाले अच्छा। लेकिन आप घबराए नहीं, घबराए नहीं, साबित आपने अल्लाह का जो है अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ रहे हैं। और जाहिर है कि जो है कि अहले बैत अलैहिस्सलाम खुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो है कि आदम के 14,000 साल पहले मेरी और अली की खलकत हो गई थी। यकीनन पंजतन की खलकत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम यानी दुनिया के बनने से पहले इनका नूर बाकी था और ता क़यामत तक ये नूर बाकी रहेगा। दुनिया फना हो सकती है लेकिन ये नूर नहीं हो सकता, अनवार जो है ये फना नहीं हो सकता, ये हमेशा रहेगा और हमेशा से था। आगा बहुत बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया हमें, हम शुक्रगुजार हैं नाज़रीन की तरफ से, ख़ासकर हुसैनी चैनल टीम की तरफ से, और एक बार फिर आपकी खिदमत में आज के दिन की मुनासिबत से मुबारकबाद पेश करते हैं। अपनी तरफ से नाज़रीन की तरफ से हम चाहेंगे कि आप भी नाज़रीन मुबारकबाद आज के दिन की मुनासिबत से पेश करें और इस प्रोग्राम बहरहाल जो है हुसैनी चैनल की टीम को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ और अपने मोमिनीन को मोमिनात को, और उसके बाद में वक्त के ख़ास तौर से वक्त के इमाम की खिदमत में हम आज की इस मुबारक मौके पर हम मुबारकबाद पेश करते हैं। लेकिन उसके साथ में हम अपनी माओ और बहनों से ये गुजारिश करते हैं कि जो है कि बग़ैर सीरत आले मोहम्मद अपनाए ये ज़िंदगी और आखरत दोनों जहन्नम है। हम अगर जो है वो हमको अगर ज़िंदगी को और आखरत को कामयाब बनाना है तो अहले बैत के जादे पर हम चलें, अहले बैत के बताए हुए रास्ते पर चलें, तभी हमारी ज़िंदगी और हमारी आखरत दोनों बेहतर हो सकती है। जिस तरीक़े से रसूल इस्लाम मौलाए मुत्तकियान और जनाब फ़ातिमा ने बताया है उसके ऊपर हम अमल करें, हम दोनों जहान में कामयाब और कामरान रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आगा आपने वक्त दिया। तो नाज़रीन ये थे हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना शबहत हुसैन रिजवी साहब क़िबला, जो कि इस वक्त पहली ज़िलहिज के मुनासिबत से अक़्द फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के हवाले से हमसे गुफ्तगू कर रहे थे। आगा ने जो पैगामात दिए हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीगर मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो दुरूज आप तक बयान किए हैं उस पर गौर व फ़िक्र करें। इंशाल्लाह हम सब ये दुआ करें कि पालने वाले की बारगाह में कि ऐ रब्बे करीम हम सब को तालीमात अहले बैत अलैहिस्सलाम से आशना कर और हमें तौफीक अता कर कि हम उनके दुरूस जो मुंतकिल हम तक किए गए हैं
उन सब पर अमल पैरा होने की तौफीक खुदावंद आलम हम सबको अता करे। अपने मेज़बान ज़ैन रिज़वी को दिए इजाज़त, इस उम्मीद के साथ फिर हाजिर होगा इंशाल्लाह एक नई शख्सियत के साथ। आज के दिन की मुनासिबत से आप सभी को दिल से मुबारकबाद पेश करते हैं हुसैनी चैनल टीम की तरफ से। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।